ونصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله ومن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق نمازی بھائیوں دوستوں بزرگوں اللہ رب العزت کا اللہ تعالیٰ مرتبہ شکر ہے جس کی توفیق سے درس قرآن کے ان بابرکت رمضان میں ہم سب حاضر ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات کی برکت والی زندگی ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ فرمائے بڑا ہی اہم عنوان آج کے درس قرآن میں آپ سے بات کریں گے اگرچہ بورڈ پہ میں نے تین آیات کے عنوانات لکھے ہیں لیکن تفصیل بہت زیادہ ہو جائے گی کوشش کروں گا کہ کم از کم دو آیات آج مکمل ہو جائیں آپ سب جانتے ہیں کہ الحمدللہ ہم جس دین اسلام کے پیروکار ہیں یہ میڈ آف اللہ ہے اللہ کا بنایا ہوا دین ہے یہ نہ میڈ ان چائنا ہے نہ میڈ ان جاپان ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہ دین بنایا اور آقا کریم کے صدقے ہم تک پہنچا اللہ رب العزت کو یہ معلوم تھا کہ یہ میرا دین قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہوگا اور پوری انسانیت کے لیے ہوگا ایک خطے کے لیے نہیں ہوگا ایک قوم کے لیے نہیں ہوگا بلکہ پوری انسانیت کے لیے ہوگا ہمارے دین اسلام کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ یہ اسلام چند عبادات کا نام نہیں ہے چند رسموں کا نام نہیں ہے چند رواجوں کا نام نہیں ہے اور اسلام اپنے ماننے والوں کو صرف روحانی اور باطنی تربیت ہی نہیں کرتا بلکہ اسلام کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اسلام ہماری جسمانی صحت کے بارے میں بھی ہدایات فراہم کرتا ہے اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ کیا کھاؤ گے تمہارے لیے فائدہ مند ہے کیا پیو گے تمہارے لیے فائدہ مند ہے اور کیا کھاؤ گے تمہارے لیے نقصان دہ ہے کیا پیو گے تمہارے لیے نقصان دہ ہے یہ اسلام کی تعلیمات جو ہے کمال کی اور اگر ہم حدیث مبارکہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو حدیث سے بھی ہمیں یہی تعلیم ہوتی ہے کہ حدیث میں بھی جو ہے آقا کریم نے ہمیں جسمانی صحت کے حوالے سے کئی مقامات پر جو ہے رہنمائی فرمائی ہے حتیٰ کہ ترمذی شریف کی حدیث مبارکہ ہے ایک حدیث میں یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابیہ کے گھر دعوت کھانے گئے آپ جب اس خاتون کے گھر میں جاتے ہیں تو گھر کے سہن میں انہوں نے ایک لکڑی پہ کھجور کے گوشے لٹکائے ہوئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھجور شوق سے کھاتے تھے آپ کی سنت بھی ہے اور صحت کے لیے بھی بڑی مفید ہے فائدہ مند ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان گوشوں سے کچھ کھجوریں توڑی اور آپ نے کھانا شروع کر دیا آپ کے ساتھ حضرت علی المرتضیٰ تھے حضرت علی المرتضیٰ نے بھی ہاتھ بڑھایا کہ میں بھی کھجوریں توڑوں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کا ہاتھ روک لیا اور آپ نے فرمایا کہ لا تاکل اے علی تم نہ کھاؤ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ نے بھی توڑی ہے میں نے تو آپ کی سنت سمجھ کے ان کو توڑنا تھا اور کھانا تھا حضور نے فرمایا کہ تمہیں اس وقت بخار ہے تمہیں اس وقت بخار ہے یعنی تو بخار کے ٹمپریچر میں مبتلا ہو اگر اس دوران تم کھجور کھاؤ گے تو تمہارے لیے نقصان دہ ہوگا کہ آلریڈی جسم ٹمپریچر میں
और फिर खजूर खाओगे ये गर्म होती है, ये तुम्हारे टेम्परेचर को बढ़ा देगी। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया कि तुम खजूर ना खाओ। अब यहाँ से देखेंगे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी तालीम इरशाद फरमाई है कि जो चीज जिस टाइम में हजरत अली की जिस्मानी सेहत के खिलाफ थी आपने उससे मना कर दिया। इसी तरह हजूर अकरम की आदत मुबारक थी कि आप यौम विसाल करते थे। यौम विसाल का मतलब है एक दिन रोजा रखना एक दिन छोड़ देना। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे भी रोजे रखे हैं कि 24-24 दिन का जो है आपने रोजा रखा है। ये तिर्मिज़ी की हदीस है। जब सहाबा ने देखा कि हजूर लगातार रोजे रखते हैं तो सहाबा ने भी रखने शुरू कर दिए। जब सहाबा ने रखने शुरू किए तो सहाबा जिस्मानी एतबार से कमजोर हो गए। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को जमा किया और आपने फरमाया अय्युकुम मिस्ली, ऐसे सहाबा तुम में से कोई है जो मेरे बराबर हो, तुम में से कोई है जो मेरे बराबर हो। फरमाया इन्ना रब्बी युत्इमुनी व यस्कीनी, मुझे तो मेरा रब खिलाता पिलाता है, मुझे तो मेरा रब खिलाता पिलाता है। ये जो हजूर का जुमला था इसमें बड़ी गहराई की बात यह है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा रहे कि रब मुझे खिलाता पिलाता है। मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि जब हजूर रोजे की हालत में होते या रोजे के बगैर होते तो अल्लाह अपने जन्मों का दीदार कराता उस हुस्न खुदा के जन्मों को देखकर हजूर की भूख भी खत्म हो जाती थी और प्यास भी खत्म हो जाती थी। हजूर ने फरमाया कि तुम मेरी मिसल हो सकते हो, मुझे तो मेरा रब खिलाता पिलाता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को वो लगातार रोजे रखने से मना कर दिया और रसूल ने फरमाया तुम्हारे ऊपर तुम्हारी जान का भी हक है, तुम्हारे ऊपर तुम्हारी बीवी का भी हक है, तुम्हारे ऊपर तुम्हारी औलाद का भी हक है, तुम्हारी औलाद का भी हक है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीज उनके जिस्मानी खदो खाल के खिलाफ जा रही थी हजूर ने उससे मना फरमा दी। तो इस्लाम कितना खैर खाए अपने मानने वालों का कि जहाँ पर रूहानी अखलाक की तरबियत करता है वहाँ पे हमारी जिस्मानी तरबियत भी करता है। ये बात इसलिए मैं आपको बतौर खास बताता हूँ कि हमारे यहाँ फी जमाना कई आप दरबारों में देखेंगे, कई इलाकों में देखेंगे आपको इस तरह जब जो है वो सूफिया मिलेंगे उन्होंने एक गोना बनाया हुआ होता है, वहाँ पे रंग बिरंगे कपड़े पहने होते हैं, रंग बिरंगे कपड़े लटकाए होते हैं और बस उनको ना औलाद की फिक्र होती है, ना बीवी की, ना रिश्तेदारों की, ना माहौल की, ना माशरे की। उधर एक अलग तरह कोने में बैठ के तो वो जो है अपने सर पे विलायत का ताज सजा के बैठ जाते हैं। तो ये विलायत नहीं होती, ये जहालत होती है। क्या होती है? जहालत होती है। और ना ही इन चीज़ों का नाम विलायत। हत्ता के हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया यार सुनना, एक बंदा मस्जिद के कोने में बैठ के अल्लाह अल्लाह करता है कि आप वो ज्यादा बेहतर है या एक बंदा लोगों में रह के उनकी बातों पे सबर करता है वो बेहतर है? हजूर ने फरमाया जो माशरे का हिस्सा बन के रहता है, लोगों की तकलीफों पे सबर करता है, वो मस्जिद के कोने में बैठने वाले से ज्यादा अल्लाह से सलाम। तो इसलिए इस्लाम का हुलिया भी गाड़ के रख दिया गया, ठीक है। और बदकिस्मती से अगर हम जैसे लोग इस्लाह करने की कोशिश करें तो उल्टा वो सच को सच कहने के, सच मानने के उल्टा हमारे ऊपर पता नहीं क्या क्या फतवाबाजी शुरू हो जाती है, ठीक है। तो इस चीज का नाम जो है विलायत में है, जिस्म का भी हक है, औलाद का भी हक है, बीवी बच्चों का भी हक है और उनकी अदायगी जरूरी है, उसके बारे में पूछा जाता है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तालीम से यह बताया कि तुम्हारे ऊपर तुम्हारे जिस्म का हक है, ठीक है। ये कतन मामला अल्लाह को कबूल नहीं है कि एक बंदा इबादत में शुरू हो तो इतना आगे चला जाए कि उसको अपने जिस्म की बर्बादी ना हो, ठीक है। ये इबादत तो इबादत हमारा जो शोबा है ना, हमारे शोबे में भी कई ऐसे अपना जलाली शौकीन होते हैं, तबलीग पे निकलते हैं, चिल्ले पे चिल्ला, चिल्ले पे चिल्ला, चिल्ले पे चिल्ला, पीछे मतलब है बीवी जो है दवाई के लिए तरस रही है, बच्चे जो है स्कूल की फीस के लिए तरस रहे हैं, घर माँ बीमार पड़ी है, बाप को दवाई की जरूरत है, ये मौलाना साहब तबलीग पे चले। तो इस्लाम को ऐसी तबलीग की जरूरत ही नहीं, ये तबलीग की बजाय गुनाह का काम है, ठीक है। कि पीछे कितने हकूक है जिनको अदा करना तुम्हारे लिए फर्ज है, लाजिम है, ठीक है।
ये किस तरह की तब्दील है कि भाई आप जो है मुस्तहब काम के लिए तो पेशावर तक चले जाए और फर्ज वाजिब के लिए आप जो है अपने घर से सताबता चला जाए, तो इसके बारे में हमें सोचना होगा। इसी तरह अल्लाह ताला ने भी हिदायत फरमाई कि या वालों कुलू में तक ये बातें मान सकना हूँ कि जो चीजें हमने तुम्हारे लिए बतौर रिस्क दी हैं, पैदा की, उनमें से पाक चीजें खाओ, उनमें से पाक चीज, हालांकि हलाल कमाने के एतबार से भी पाक हो, सफाई सुथरे के एतबार से भी पाक हो, ठीक है ना, अच्छी तरह उनको साफ करके खाओ। और यही तरह भी कहते हैं, साइंस भी ये कहती है, आप फल लेते हैं, सब्जी लेते हैं, उनको अच्छी तरह धोएं, ठीक है ना, और उनको जरासीम से पाक करके जो है आप इस्तेमाल करें। तो इस्लाम भी यही बात कहते हैं कि पाक करके खाओ। और फरमाया वशकुरुल्लाह, जब अल्लाह की नेमत खा लो अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह का शुक्र अदा करो, इनको तुम यताबून, अगर तुम उसकी इबादत करते हो। आगे फरमाया इन्ना महरमा अलैकुम मैता, कि तुम्हारे ऊपर मुर्दार हराम है, मुर्दार हराम, इस्लाम में ये मिजाज है हर वो चीज के जो बगैर जिबा किए मर जाती है, मुर्दार हो जाती है, इस्लाम में उसका खाना हराम है। क्यों हराम है? उसमें भी इस्लाम ने जिस्मानी सेहत को बरकरार रखा है कि इस्लाम ने जानवर को जिबा करने का जो हुक्म दिया है ना, तो जब हम उसको जिबा करते हैं उसका जो खून बाहर निकलता है वो सिर्फ खून नहीं होता, बल्कि उस गोश्त के अंदर जितनी भी छुपी बीमारियां होती हैं या जो जरासीम हमारे लिए नुकसानदेह होते हैं वो उस बहने वाले खून में चले जाते हैं, और फिर पाकीज़ा गोश्त पीछे बच जाता है जो अल्लाह खाने का हुक्म इशारा करता है। ठीक है, फरमाया कि जो चीज जिबा नहीं हुई मुर्दार है वो ना खाओ, इसलिए कि उसका खून उसके गोश्त के खुलियों में चला गया है, वहां पे मौजूद है, और उसकी वजह से तुम्हारी जिस्मानी सेहत के बिगड़ने का खदशा है, इसलिए वो मुर्दार चीज ना खाओ। वर्तमान, और जो पहले वाला खून है जानवर का वो भी तुम्हारे लिए हराम है, वह लहमा खिंजीर, और खिंजीर का गोश्त भी तुम्हारे लिए हराम है। ठीक है, और खंजीर का गोश्त क्यों हराम है? कि खंजीर में ऐसी आदतें हैं कि जो अल्लाह ताला किसी भी बंदे मोमिन में कसम नहीं करता, कि खंजीर में जुल्म करने की आदत है, उसमें जो है डाका डालने की आदत है, खंजीर में जो है बेहयाई की आदत है, खंजीर में जो है कब्जा करने की आदत है, दूसरे के शिकार में कब्जा करने की आदत है, तो ये सिफात उस जानवर में मौजूद है, अल्लाह ने उसके खाने से मना कर दिया कि मेरे मानने वालों की तबीयत में उसकी कोई आदत ना आ जाए, इस्लाम ने उसका गोश्त खाने से भी मना कर दिया। ठीक है, और बदकिस्मती से हमारे यहाँ और जो है बड़े बड़े पोशे रियाज में जो है ये इजीली अवेल है, और कई मुसलमान जो है इसको शौक से खाते हैं, जबकि अल्लाह ताला ने जो है वाज़ह तौर पर इसमें मना किया कि तुमने खंजीर का गोश्त नहीं खाना, कि जो आदतें उसमें आएंगी उसमें मौजूद है वो आदतें उसका गोश्त खाने से तुम्हारे अंदर भी डेवलप हो जाएगी। तो इसलिए माशरे में जब इस तरह जुल्म बर्बरियत और ये चीजें बढ़ती हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई ऐसी चीज होती है कि जिसकी बुनियाद हराम पे होती है, और वो फिर उसकी आदतें और असरात उस बंदे में डेवलप हो जाती है और माशरे के लिए नासूर बनते हैं। और चौथी चीज अल्लाह ने फरमाई वमा उहिल्ला नहीं बिगैरिल्लाह, जिस चीज को अल्लाह के नाम के अलावा पर जिबा किया जाए, बड़ा अहम मसला है, अल्लाह के नाम के अलावा पे जिबा किया जाए वो भी तुम्हारे लिए हराम है। मसलन कोई बंदा जानवर जिबा करता है और जिबा करते हुए बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर नहीं कहता, वो कहता है बे इस्मे मोहम्मद, बे इस्मे दाता यजवे, बे इस्मे गौसे आजम, तो वो जानवर हराम, जानवर हराम। यानी तकबीर के वक्त अल्लाह के इलाका के नाम पे जिबा किया हुआ जानवर हराम होगा। ठीक है, और ये बुनियादी तौर पर मुशरिकीन के लिए थी
कि वो अपने जानवरों को बुतों के नाम पे ज़िबा करते, बीच में लात कह के ज़िबा करते, बीच में मनात कह के करते, बीच में गुस्सा कह के ज़िबा करते, तो अल्लाह ताला ने अपने मानने वालों को कर दिया कि तुमने जानवर जब भी हलाल करना है अल्लाह के नाम पे ज़िबा करना। और एक होता है जानवर की निस्बत करना, एक होता है जानवर की निस्बत। मसलन कोई बंदा एक बकरा पालता है, छकरा पालता है, और वो कहते हैं कि ये बकरा दादा साहब का है, ये दादा साहब के नाम का है, या ये फलां पीर के नाम का है, फलां बुजुर्ग के नाम का है, तो इस तरह वो हराम नहीं होगा। ये निस्बत करना है, निस्बत करना और चीज है। निस्बत का मतलब ये होता है कि ये बकरा जो है जब ज़िबा होगा, बांटा जाएगा या खिलाया जाएगा, पकाया जाएगा, जैसे भी होगा, इसका स्वाब जो है फलां अल्लाह वाले की रूह को जो है वो मैं बख्श दिया है और ये इसका स्वाब उसको भी देगा। निस्बत करना और चीज होती है, अल्लाह के अलावा के नाम पे ज़िबा करना और चीज है। अब हमारे यहाँ जो कलेश पैदा हो रहा है इस नुक्ते को ना समझने की वजह से हो रहा है। अगर निस्बत की वजह से वो जानवर हराम हो जाए तो फिर दुनिया में कोई ऐसी चीज भी नहीं बचती कि जिस पे अल्लाह के अलावा का नाम ना बच। मतलब हम अपने बारे में अगर देखते हैं, मैं कहता हूँ मैं अपने मेरे बाप का नाम फला है, मैं फला का बेटा हूँ, मैं रोकर अल्लाह के नाम का अलावा, अल्लाह के नाम के अलावा का नाम आ गया। लेकिन ये मास्टर फला का है, ये किताब फला की है, ये बेटा फला का है, ये चचा फला का है, अल्लाह के अलावा का नाम आ गया। ये जानवर किसके हैं जी, ये फला के हैं जी, ये बकरा किसका है जी, फला का है जी। हर चीज का कोई ना कोई आजी मालिक है और वो निस्बत है। तो निस्बत का माना और है, अल्लाह के अलावा के नाम पे ज़िबा करना और चीज है। तो यहाँ पर जो अल्लाह ने जानवर हराम किया, फरमाया कि जिसको ज़िबा करते हुए अल्लाह के अलावा के नाम पे ज़िबा किया जाए वो हराम होगा, चाहे वो नबी के नाम पे किया है, किसी नबी के नाम पे किया है, किसी के नाम पे भी होगा तो वो हराम होगा। शरीयत का तरीका ज़िबा करने का बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अल्लाह के नाम पे वो ज़िबा करो तो वो हलाल है, अल्लाह के नाम के अलावा भी होगा तो हराम होगा। इसी तरह इस्लाम ने फरमाया फमन इत्तगा, जो बंदा मजबूर हो, गैर बागी, हद तोड़ने वाला नहीं है, वला आदिम, बगावत करने वाला नहीं है, फला इस्मा अलैह, उस पर कोई गुनाह नहीं है अगर वह हराम खा लेता है। इन ये इस्लाम ने एक रास्ता दिया है किसको, फमनित्तुल्ला, जो बंदा मजबूर है। यानी मजबूर से क्या मुराद है, एक बंदा मुसाफिर है, किसी बयाबान जगह पे जो है वो फंस गया, ठीक है, दाएं बाएं होटल नहीं है, दाएं बाएं कोई आबादी नहीं है, वहां उसको कोई हलाल चीज खाने वाली मुयस्सर नहीं है, हलाल खाने वाली चीज मुयस्सर नहीं, वहां पर अगर कोई हराम चीज है और उसके खाने से उसकी जान बच सकती है तो उसके लिए जान बचाना जरूरी है, और जान बचाने की गरज से उस हराम का इस्तेमाल कर सकता है। कितना जरूरत है, ये नहीं कि उसको आदत बना ले, ठीक है। तो जब कोई मजबूरी की हालत आती है, ये इस्लाम का कहना है कि इज़ा तग़य्यरतिल अहवालु फ़तग़य्यरतिल अहकाम, जब हालात बदलते हैं तो हुक्म बदल जाता है, हुक्म बदल जाता है। आप मुकीम हैं, आपके लिए जो है पूरी नमाज का पढ़ना जरूरी है, आप मुसाफिर हैं तो आपके लिए अपना चार रकअत जो है वो दो हो जाती है, आप जो है मुकीम हैं, आप पे रोजा रखना फर्ज है, आप मुसाफिर हो गए, इस्लाम ने आपसे जो है रोजे का हुक्म जो है हटा दिया कि आप वापसी पे आके कजा कर लें। इसी तरह औरतें हैं, उनके मुख्तलिफ बातें होती हैं, किसी में नमाज माफ है, किसी में रोजा माफ है, मुख्तलिफ जो है इस तरह मसाइल शरीयत के हालत बदलने से हुक्म बदल जाता है। तो अल्लाह ने फरमाया अगर कोई बंदा मजबूर है और वो शरीयत की हद तोड़ने वाला नहीं है, शरीयत इस्लाम से बगावत करने वाला नहीं है, तो वो अपनी जान बचाने के लिए जरूरत के मुताबिक वो कोई हराम चीज अगर मुयस्सर है वो खा ले। असल ये सूरत हाल अक्सर जो है उनको पेश आती है जो यूरोपियन कंट्रीज में हमारे मुसलमान साथी सेटल होते हैं, तो वहाँ पे कई ऐसे मकामात होते हैं कि हलाल फूड्स जो है वो वहाँ पे मुयस्सर नहीं होती है।
वो अगर ऐसी जगह पे काम करते फंस जाते हैं कि वहाँ पे जो है बगैर सेवा किया हुआ जानवर उनको खाना पड़ जाता है, या कोई ऐसी चीज़ है कि जो हलाल नहीं है लेकिन उनको भूख लगी है, जान बचाना जरूरी है, तो ये उस सूरत में जो है उनके लिए उतनी हद तक जायज होगा जितने से वो जिंदगी गुजार सकते हैं। तो ये बतौर खास तालीमात जिस्मानी सेहत के हवाले से हलाल और हराम चीज़ों के हवाले से अल्लाह ताला ने हमें बयान फरमाई है। अल्लाह की हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला इनको सही तरीके से समझने की, कुरान की मार्फत हासिल करने की, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जितनी डिस्कस हुई है इसमें से कोई चीज पूछने वाली? اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل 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 سيدنا محمد وعلى آ